नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आपका अपना चैनल मेडिसिन में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त मोनू मलिक लेकर हाजिर हूँ एक नई वीडियो। दोस्तों, वीडियो में हम आपको जानकारी देते हैं मेडिसिन के बारे में। मेडिसिन को किस प्रकार से लेना है, किस पेशेंट के लिए है, क्या इसका साइड इफ़ेक्ट है, क्या इसका लाभ है, क्या इसका प्राइस है, इन सभी बिंदुओं पर हम बात करते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे चैनल को लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलें और जो सब्सक्राइब है उसको तो अवश्य करें, ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप उसको अच्छी तरह से देख करके अपने आप को और अपने घर परिवार को स्वस्थ रख सकें। इसी के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज हम आपको एक नई मेडिसिन के बारे में बताएंगे जिसका नाम कोनाल डी सिरप है। दोस्तों, ये किस पेशेंट के लिए है और किस प्रकार से इसका इस्तेमाल करना है, क्या इसका प्राइस है, सबसे पहले बात कर लेते हैं किस पेशेंट के लिए है। दोस्तों, अगर आपको कितनी भी भयंकर खांसी हो गई हो, गीली या फिर सूखी, किसी भी प्रकार की कैसी भी खांसी हो, आप इसका एक बार इस्तेमाल करेंगे तो आप केवल 2 या 3 दिन में ही अपनी खांसी को पूरी तरह से पिट पाएंगे। दोस्तों, किस प्रकार से इसको लेना है, इसको खाना खाने के बाद सुबह शाम 2-2 ढक्कन गुनगुने पानी के साथ इसको लेना है। इसका कोई ऐसा साइड इफेक्ट नहीं है, केवल खाना खाने के बाद ही इसका इस्तेमाल करना है। दोस्तों, जो इसका प्राइस है, इसकी प्राइस की बात कर लेते हैं। इसका प्राइस 85 यानी कि 85 रुपये इसका प्राइस है। ये 100 ml की सिरप आती है, बहुत ही अच्छी और बहुत ही बेहतरीन मेरी आजमाई हुई सिरप है, बहुत ही बेहतरीन और अच्छी सिरप है। दोस्तों, अगर आप एक बार इसका इस्तेमाल करोगे तो आप पूरी तरह से अपने आप को फिट पाएंगे। दोस्तों, आपको हमारी दी गई जानकारी कैसी लगती है? हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आती है, हमारी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स करना न भूलें और सब्सक्राइब तो अवश्य करें। इसके लिए बेल आइकन का निशान को दबाएं ताकि आपको हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।